बाइक के इंजन में से आने वाली ये आवाज़ सिर्फ 150 रुपये में किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं, आइए जानते हैं आज की वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। वेलकम बैक टू कुरैशी ऑटो। दोस्तों, आपने एक बहुत ही अच्छे यूट्यूब चैनल पे क्लिक किया है जिसमें मिले आपको बाइक से रिलेटेड तमाम मसाइल का हल। बाइक से रिलेटेड मजीद अच्छी अच्छी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी हर न्यू आने वाली वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, तो दोस्तों आज हमारे पास यूनिक 70 बाइक आया है जिसके अंदर मसला इस तरह से है कि यार उसके इंजन में से या हेड में से एक अजीब सी आवाज़ आ रही है और बाज़ार देखने में ये लग रहा है कि यार इसके वाल जो है वो टकरा रहे हैं या इसका पिस्टन जो है वो लूज़ है। तो उस्ताद हमारे साथ मौजूद है। उस्ताद ने बोला है कि यार इसकी पिस्टन या वाल की आवाज़ नहीं है, ये किसी और चीज़ की आवाज़ है। तो उस्ताद से मालूमात लेते हैं। उस्ताद जी, आप क्या समझते हैं किस चीज़ की आवाज़ है? क्योंकि ये बंदा 3-4 मैकेनिकों को चेक भी करवा के आया, कहता है कि यार साहब ने बोला है इसका इंजन खोलेगा, कनेक्टिंग रॉड चेंज होगा और वाल शाल का मसला है ये वो। तो आगे चल के आप हमें इसमें बताएंगे कि यार आवाज़ किस चीज़ की है। बहरहाल आप क्या बोलना चाहेंगे इसके बारे में? असल बात यह है कि नए नए मैकेनिक जो हैं वो इसका जो है ना इंजन का ही फतवा लगाएंगे। असल जो आवाज़ इसकी है वो अभी मैं जो है इसको देखता हूँ खोल के इसकी पिस्टन की आवाज़ इसकी ऐसे होती है जैसे पिस्टन जो है उसके साथ जैन के साथ टच हो रहा हो। ठीक है, ये पिस्टन की आवाज़ नहीं है, ये बाल में अभी वाल जो है वो टकरा रहा हो, वाल टच हो तो वाल टेढ़ा हो जाता है, वाल की आवाज़ नहीं करता। नहीं जी, ये अभी मैंने ये मैग्नेट खोला, मुझे मैग्नेट के ऊपर शक होता था और ये देखो मैग्नेट इसका लूज है जिसकी आवाज़ है ये बिल्कुल टक टक की आवाज़। ये मैग्नेट की जो पिन है वो लूज हो चुकी हैं और इसकी आवाज़ है। आवाज़ इसकी ऐसी है जैसे कि पिस्टन उसके हेड का जो जैन गैस किट होती है उसके साथ टच हो रहा हो। ठीक हो गया, ठीक हो गया। तो ये फिर अभी आप इसका मैग्नेट चेंज कर देंगे? नहीं, मैग्नेट चेंज करने की कोई बात ही नहीं है। इसी को मैं जो है ना फिटिंग करके दिखाऊंगा आपको, इसको टैट भी करके दिखाऊंगा कैसे टैट होता है। और ये आवाज़ खत्म हो जाएगी? आवाज़ बिल्कुल खत्म करूंगा। क्या बात? ये अभी मैं ये तो आपसे बार बार मैग्नेट के साथ टच हो रही है। कोई बात नहीं, चाहे जितना टच हो वो छुरी के नीचे जानवर भाग तो नहीं सकता ना। अभी देखो, वाह क्या ये अभी इसको मैं झंड कर दूंगा। अच्छा, ये इसकी रिप्टें लूज है? जी, ये रिप्टें लूज है और काफ़ी मैकेनिकों ने इसके बारे में बताया कि जो है ये इसकी इंजन के रॉड की आवाज़ है। अच्छा, मतलब उन्होंने इस चीज़ को तसल्ली से चेक भी नहीं किया, देखा भी नहीं है यार खोल के यार मसला किस चीज़ में है। तो वो बाहर से बता रहे कान लगा के हाँ जी ये पिस्टन की आवाज़ आ रही है। असल जो है चीज़ को देखना नहीं होता, बस वो जेब को भारी करना होता है भाई, जेब में से कुछ निकालें किसी के। ठीक हो गया। लेकिन हमने जो भी खोला है इसका इंशाल्लाह सस्ते में काम हो जाएगा इनका, और ये भाई भी खुश हो जाएंगे और हम भी खुश हो जाएंगे। कोई थोड़ा बहुत तो इनसे खर्चे पानी ले बिल्कुल, मेरे ख्याल से 100-150 रुपए के अंदर इनकी ये इंजन पूरे की आवाज़ जिस तरह वो मैकेनिक कह रहे हैं वो खत्म हो जाएगी। बिल्कुल इंशाल्लाह हम आपको 100-150 में जो है ना बिल्कुल इंजन साउंड करना दिखा देंगे गाड़ी। बिल्कुल, हम ये नहीं बोलेंगे तेरा इंजन खोल के तेरे हाथ में दे दें। हाँ ज़ाहिर है, ये तो चलें अभी फिट करेंगे, उसके बाद इसकी आवाज़ भी चेक करेंगे और अपने जो व्यूअर्स हैं उन सबको चेक करवाएंगे। पहले वाली आवाज़ भी चेक कराएंगे, ये भी चेक कराएंगे कि आपको ख़ुद पता चलेगा वाकई ये चीज़ जो है वो मैग्नेट की वजह से आवाज़ कर रही थी और अभी इंशाल्लाह ये बंद हो चुकी है। तो उस्ताद ने अभी रिप्टो को प्रेस कर दिया है, इसमें थोड़ी बहुत जो प्ले थी वो बिल्कुल ख़त्म करने की कोशिश की है। तो इसको दोबारा फिट करेंगे और इसकी आवाज़ भी सुनेंगे। तो उस्ताद जी, इसमें एक और थोड़ा सा मिसिंग वाला मसला है, वो भी रिप्टों की वजह से हो रहा है लूज है? नहीं, ये रिप्टों की वजह से कोई मिसिंग नहीं होती, ना ही इसकी मैग्नेट की वजह से कोई मिसिंग होती है। मिसिंग करंट की वजह से होती है या फिर इसकी जो है फिल्टर लोटे की वजह से या फिल्टर की वजह, इनकी वजह से मिसिंग होती है। बाकी तो इसमें मिसिंग का यहाँ एक प्लग होता है, प्लग अगर शॉर्ट हो जाए या ख़त्म हो जाए तो उसकी वजह से मिसिंग होती है। मेन मिसिंग जो है इसमें वो मैंने चेक किया पहले, इसका लोटा है वो ठीक नहीं है, पीछे वाले जिसको बोलते हैं बोतल, पीछे जो आगे वाला होता है लोटा, पीछे वाली होती है बोतल इसकी ठीक नहीं है, उसकी वजह से ये रेस दो तो बैठ रहा है, मिसिंग कर रहा है। ठीक हो गया। अभी आपने इसके मैग्नेट को टाइट कर दिया फुल और अभी ज़रा दोबारा इसको चेक करवाएंगे हमें, इसकी आवाज़ इंशाल्लाह खामोश होगी अभी। बिल्कुल ठीक है, अभी इसकी मिसिंग तो चले हैं, बहरहाल ये आवाज़ इसकी ख़त्म हो चुकी है। और अभी आपको पहले वाली और दोबारा नए वाली दोनों आवाज़ें भी चेक करवाते हैं, क्योंकि दोनों आवाज़ों को जब आप सुनेंगे तो आपको समझ आएगी वाकई यार किस तरह की आवाज़ थी और अभी ख़त्म हो गई है, तो कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ गया है।
तो 100-150 के अंदर हमारे इस जो कस्टमर है इसकी बाइक बिल्कुल साउंड हो चुकी है। तो इसको इंशाल्लाह ये मसला उस्ताद दोबारा तो नहीं आएगा इस तरह का? नहीं, इंशाल्लाह ये अभी गंड कर दिए मैंने, और ये बेफिक्र हो के जितनी दिल करे स्पीड मारे, जहाँ दिल कर जाए, ये यहाँ से अब ये मैग्नेट नहीं हिलेगा। ठीक हो। तो कितने दिन की इसको गारंटी देंगे आप? मैं इसको 20-30 साल की गारंटी दूंगा। अगर ये हिल जाए तो मैं सही इसके पैसे सारे दूंगा वापस। अच्छा, क्या बात है, उस्ताद ने यार बहुत बड़ी गारंटी दे दी है। तो उम्मीद है कि ये मैग्नेट की जो रिपीटर लूज थी वो बिल्कुल प्रेस हो चुकी है और इंशाल्लाह दोबारा ये मसला नहीं करेगा। और जो कस्टमर वापस आएगा तो हमने उसको भी ये बताना है कि यार ये हमने आपका इंजन कर दिया है, सिर्फ 150 रुपये दे दो आप इंजन की मजदूरी 150, वो भी चौंक जाएगा एकदम। हाँ बिल्कुल, बोलेगा यार बड़ा सस्ता इंजन बना दिया। तो अभी आपने इन दोनों की आवाज़ें सुननी है, उसके बाद आपने ख़ुद फैसला करना है कि यार मसला छोटा सा होता है, लोग चेक भी नहीं करते और बोलते हैं कि यार इसका इंजन खोलेगा, इसका मैग्नेट, इसका पिस्टन वाल, ये चीज़ें चेंज होंगी। बहरहाल खुद भी अगर थोड़ा बहुत बंदे को समझ हो तो ये मसला बंदा खुद भी हल कर सकता है या हल करवा सकता है। बिल्कुल यही बात है। आप पहले उस बात को जो है ना, इस चीज़ को देखें कि इसमें आवाज़ किस चीज़ की है, कि एक मैकेनिक को देख लें और दूसरे को देखें, तीसरे को, जहाँ पे आपको तसल्ली हो वहाँ पे आप मोटरसाइकिल खुलवाएं और अपना मोटरसाइकिल चेक कराएं। ठीक है, बिल्कुल। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको हमारी आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।